हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल प्रतिभा परी फैमिली किचन में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ सर्दी स्पेशल आयुर्वेदिक काढ़ा की रेसिपी शेयर करके दिखाऊंगी। काढ़ा बनाना तो लगभग सभी को आता है, लेकिन आज का जो काढ़ा की रेसिपी है उसे बहुत ही अलग तरीके से बनाएंगे। काढ़ा बनाने के लिए जो मसाले हमें चाहिए, हमने यहाँ पे सारे मसाले ले लिए हैं। तो अदरक का एक छोटा टुकड़ा लेंगे, 8 से 10 काली मिर्च, एक बड़ी इलायची और 4 से 5 पीस लौंग लेंगे। दालचीनी लेंगे, 2 से 3 पीस छोटी इलायची और तुलसी का पत्ता लेंगे, 2 पीस तेज पत्ता। सारे मसालों को लेने के बाद से एक खलबट्टे में ऐड करेंगे। तो मसाले डालने के बाद से अच्छे से दरदरा कूट लेंगे। कूटने के बाद से हमने जो तुलसी पत्ता लिया है उसे भी ऐड करके और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बराबर से कूटने के बाद से देखिए यहाँ पे जो काढ़ा बनाने के लिए मसाला है वो बनके तैयार है। एक कटोरी में निकाल लेंगे। अब हम चलते हैं गैस की तरफ काढ़ा की जो रेसिपी है उसे बनाने के लिए। तो काढ़ा बनाने के लिए गैस पे एक फ्राई पैन रखेंगे, 1.5 गिलास पानी डालेंगे और तेज पत्ता को तोड़ के डालेंगे। और जो हमने काढ़ा बनाने के लिए मसाला तैयार किया है उसे भी ऐड करेंगे। एक टुकड़ा गुड़ का डालेंगे। अगर आपने पास गुड़ नहीं है तो आप लोग यहाँ पे शुगर भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन गुड़ में जो काढ़ा बनेगा वो अच्छा रहता है स्वास्थ्य के लिए। बराबर से मिक्स करने के बाद से 12 से 15 मिनट के करीब काढ़ा को अच्छे से उबालेंगे, जिससे कि यहाँ पे जो काढ़ा है वो आधा हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे जो काढ़ा है उसे हमने अच्छे से उबाल के पका लिए हैं। गैस को ऑफ कर लेंगे और एक गिलास में छान लेंगे। गर्मा गर्म काढ़ा को आप लोग सर्दी, खांसी और जुखाम में पी सकते हैं। बहुत ही राहत मिलता है और शरीर दर्द में भी राहत मिलेगा। सर्दी के मौसम में आप लोग आयुर्वेदिक काढ़ा की रेसिपी को घर में बनाइए और बच्चे बड़े सभी के साथ एंजॉय कीजिए। आप सभी को अगर मेरा काढ़ा की रेसिपी अच्छा लगा हो और हेल्पफुल लगा हो तो एक प्यारा सा कमेंट करके बताइएगा जरूर कि आप लोगों को रेसिपी कैसा लगा। धन्यवाद।